दोस्तों, मैं गुलरेज उस्मानी वेलकम करता हूं आपका बजीज़ बर्ड एंड ब्यूटी चैनल में। और उम्मीद करता हूं कि आपके बर्ड्स भी बहुत अच्छे होंगे और आप अपने बर्ड्स का बहुत अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि बजरी तोते पालना एक बिजनेस है या कि शौक़ शौक़ है या बिजनेस है। कुछ लोग भाई मुझसे पूछते हैं कि हमें बिजनेस करना है बजरी तोतों का, या वैसे भी अगर सोचा जाए कि बिजनेस है या नहीं है। तो बिजनेस का जहाँ तक सवाल है तो मैंने आपको याद होगा कि मैंने जितने भी वीडियो बनाए, जिन भाइयों ने मेरे दोस्तों ने वीडियो देखे, किसी भी वीडियो में मैंने ये नहीं कहा कि बजरी तोते पालने का बिजनेस है या बिजनेस करना चाहिए, इससे आप इतना कमा लेंगे उतना कमा लेंगे, सब्ज़ बाग दिखाने वाला कोई काम मैंने आज तक नहीं करा। ना मैंने ऐसा कोई वीडियो बनाया जिसमें कि ख़ास तौर से बनाया कि बजरी तोतों का बिजनेस कैसे करें। तो दोस्तों इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो बजरी तोते पालना है ये मेरी नज़र में बिजनेस नहीं है, ये एक शौक़ होता है। शौक़ होता है ये, और इसे ऐसा कह सकते हैं कि ये ऐसा शौक़ है जिससे आप पैसा भी कमा सकते हैं अगर आप इसका अच्छे से ख्याल रखेंगे परिंदों का। तो जब आप परिंदों का अच्छे से ख्याल रखेंगे तो परिंदे ज़ाहिर है कि बढ़ेंगे और बहुत सारे हो जाएंगे, तो फिर आप उसे बेचेंगे भी, सेल भी करेंगे। आप गिफ्ट में कहाँ तक देंगे लोगों को, इसलिए फिर आपको पेट शॉप पे देना पड़ेगा या कोई ख़रीद के ले जाएगा आपसे। तो फिर ये अपने आप एक बिज़नेस जैसा बन जाता है। और आप जब बहुत ज़्यादा ख्याल रखेंगे तो फिर ये इसमें पैसा मिलने लगता है, तो ये बिजनेस हो जाता है। लेकिन ये बिज़नेस है नहीं दोस्तों। और ये बिज़नेस क्यों नहीं है तो वो मैं आपको बताता हूँ। ये बिज़नेस इसलिए नहीं है, ना इसे बिज़नेस कह सकते हैं हम, क्योंकि ये छोटे छोटे मासूम परिंदे हैं, इनसे हम क्या बिज़नेस करेंगे और क्या कमाएंगे। और दूसरी बात यह है कि इन्हीं के भरोसे पे, इन्हीं के दारे मदार पे सारे काम धंधे छोड़ के और तोते पाल लेना, ये कोई समझदारी का मैं समझता हूँ इतना काम नहीं है। ये कि आप साइड से पाल सकते हैं कि हमने तोते पाल लिए और फिर आपको पालना है अगर बिज़नेस के लिए, तो फिर आपको काफ़ी बड़ी कॉलोनियाँ बनाना पड़ेगा और उसमें पालना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि ये बिज़नेस क्यों नहीं है। तो दोस्तों बिज़नेस इसलिए नहीं है, और मेरी नज़र में बिज़नेस में इसलिए नहीं मानता क्योंकि एक तो इसका कोई ऐसा ट्रेनिंग सेंटर नहीं होते जैसे मुर्गियों का होता है, जानवर होते हैं। कुछ जानवर पालना, बकरी पालना है तो उसकी ट्रेनिंग मिल जाती है, लेकिन बर्ड्स पालने का बहुत कम नॉलेज मिल पाता है लोगों को। जहाँ पे ज़्यादा बर्ड्स पाली जाती हैं, कुछ एरिया होते हैं जहाँ पे ज़्यादा बर्ड्स पाली जाती हैं, वहीं पे लोगों को नॉलेज होता है। और वो भी उस्ताद जो होते हैं उनके पास अगर जाते आते रहते हैं, जो कि पुराने बर्ड्स पालने वाले, तो ही पता चल पाता है। बाकी इसका कोई नॉलेज नहीं मिलता है। दवाएँ अगर खुदा न खास्ता जैसे बीमारी आ गई तो दवाएं देना मुश्किल हो जाता है, दवाओं का मालूम होना मुश्किल हो जाता है कि इनको कौन सी खिलाई जाती हैं। तो फिर कुछ कबूतर वाली दवाएं खिलाते हैं कुछ लोग, और कुछ लोग मुर्गियों वाली दवाएं खिलाते हैं। तो एक तो सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि मैंने बताया कि नॉलेज की कमी होती है, और नॉलेज मिलना और इसकी जानकारी मिलना कि बर्ड्स कैसे पालें, तो ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। दूसरी बात यह है, इसको कोई सरकार ने भी ऐसे बिजनेस के तौर पे या लघु उद्योग या कोई बिजनेस उसके तौर पे मान्यता नहीं दी है अभी बर्ड्स को। और फिर दोस्तों दूसरी बात यह है कि बीमारियां आ जाती हैं, तो कभी भी कुछ भी बीमारियां आ सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। जैसे मैंने बताया कि हमें वैक्सीनेशन हम लोग कराते नहीं हैं, जैसे मुर्गियों को लसोटा वगैरह वैक्सीनेशन कराया जाता है, और हर कुछ दिन में एंटीबायोटिक वगैरह दिए जाते हैं, बचाव के लिए पहले से इंतज़ाम कराया जाता है। और होता क्या है कि बर्ड्स, हम लोग क्या है कि बर्ड्स में अगर कोई बीमारी आती है तो हम लोग सबसे पहले एंटीबायोटिक देते हैं, और हमारे बर्ड्स ठीक नहीं होते हैं। हम दवा देने के बाद भी हमारे बर्ड्स ठीक नहीं होते हैं दोस्तों। तो उसकी क्या वजह है, कभी आपने सोचा है? उसकी ये वजह होती है कि वैक्सीन हम लोग नहीं कराते हैं। सबसे पहले उसकी ये वजह होती है कि वायरस, अगर वायरस होता है तो फिर उसमें दवा का कोई फ़ायदा नहीं होता है दोस्तों। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो एंटीबायोटिक से फ़ायदा हो जाता है, और वायरल डिसीज़ होते हैं तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है एंटीबायोटिक्स का। और वायरल का कोई इलाज भी नहीं है, बचाव ही इलाज होता है। तो वैक्सीनेशन देना बर्ड्स को ज़रूरी होता है। तो वो वैक्सीनेशन बर्ड्स पालने वाले नहीं देते हैं आमतौर से। बहुत ज़्यादा जो बड़े फार्म हैं जिनके वो देते हैं, बाकी दूसरे लोग जो नए पालने वाले भाई हैं या जिन्हें के बहुत ज़्यादा नॉलेज होता नहीं है या मुश्किल से मिलता है, तो उतना नहीं कर पाते हैं। इसलिए कोई भरोसा नहीं रहता कि कब कोई वायरल डिसीज़ हो जाए या कोई वायरस आ जाए और बर्ड्स जो है कि बीमारी में मर जाएँ या आधी कॉलोनी ख़त्म हो जाए, खुदा न खास्ता कुछ भी हो सकता है। तो दोस्तों इसलिए इसमें रिस्क होता है इस काम में। और मैं बताऊं आपको कि जब हम इसे बिजनेस समझ के चलेंगे तो फिर हम इसमें फ़ायदा उठाने के लिए बर्ड्स का ख्याल नहीं रख पाएंगे। होता क्या है कि फिर दाना भी सस्ते से सस्ता लाता है इंसान के, अरे बिजनेस करना है, हमें इतने पैसे बचाना है, ये करना है वो करना है।
और ख्याल कम रखता है इंसान, सस्ती चीज़ें खिलाता है या फिर खिलाता ही नहीं है महंगी चीज़ें, तो दोस्तों उसका असर और उल्टा होता है। उसका असर उल्टा ये होता है कि बर्ड्स ब्रीड करना बिल्कुल ही छोड़ देते हैं या बहुत कम करते हैं। और जितना आप अच्छा खिलाते हैं, जितना महंगा खिलाते हैं, तो उससे डबल फ़ायदा देते हैं बर्ड्स। तो शौक अगर करा जाए, शौक के तौर पर रखा जाए, तो ये बहुत अच्छा बिजनेस भी हो जाता है दोस्तों। लेकिन ये बिजनेस नहीं है ऐसे आमतौर पर देखा जाए तो, लेकिन इसको आप शौक के तौर पर लीजिए और परिंदों का खूब ख्याल रखिए और अच्छे से ख्याल रखिए, तो परिंदे ज़रूर फ़ायदा देते हैं और फिर इसमें फ़ायदा होता है। और ये तो बजरी हैं, इसके अलावा और महंगे परिंदे भी आप रख सकते हैं, लेकिन उनको शौक के तौर पर रखिए। ये मत सोचिए कि हमें फ़ायदा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। आप देखिए, मैं चैनल पे, जैसे मान लीजिए मेरे चैनल पे मैं ये नहीं बोलता हूँ कभी कि मुझे सब्सक्राइब कीजिए, मैंने कहना छोड़ दिया, पहले बोलता था मैं, लेकिन अब जिसे भाई को अच्छा लगेगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करेगा मेरा चैनल, और फिर मैं कितना ही कहूँगा और मेरे वीडियो ख़राब होंगे तो फिर कोई नहीं करेगा। तो ऐसा ही है कि आप मेहनत करे जाइए और फल की चिंता मत कीजिए, इसमें फल की फ़िक्र मत कीजिए। तो ये ऐसा ही है, बजीज़ का शौक़ है दोस्तों और परिंदों का शौक़ है, ये एक शौक़ है। और इसे खूब परवान चढ़ाइए, खूब बढ़ाइए और खूब खिलाइए पिलाइए बर्ड्स को, अच्छी से अच्छी चीज़ें खिलाइए, तो फिर रिज़ल्ट भी देखने को मिलेगा और ज़रूर मिलता है। और दोस्तों फिर क्या होता है कि मार्केट में, अब मुर्गी का ऐसा है मार्केट होता है और बकरी का भी होता है, हर चीज़ का होता है, बाज़ार लगते हैं, लेकिन बर्ड्स का बहुत सी जगहों पे बर्ड्स का मार्केट नहीं होता है, ज़्यादातर जगहों पे नहीं होता है। बेचने की परेशानी होती है, पेट शॉप वाले मनमाने भाव में लेते हैं, फिर उतनी जान पहचान होना चाहिए, वो भी बर्ड्स वालों से होना चाहिए। तो ये सारी बातें होती हैं। अगर कोई भाई लोग अगर उसको बर्ड्स पैदा भी कर लेते हैं, जैसे पट्टे वगैरह जो होते हैं बहुत सारे हो जाते हैं जिनके पास पैदावार अच्छी हो जाती है, तो उसके बाद वो निकालना मुश्किल हो जाता है, बिकना मुश्किल हो जाता है या भाव उतने नहीं मिल पाते हैं। तो इसलिए इसको बिज़नेस कहना उतना ठीक नहीं है। इसको आप शौक़ कहें और शौक़ को और अच्छे से करें तो फिर आप बिज़नेस जैसा ज़रूर कर सकते हैं, ये तो मैं मानता हूँ दोस्तों। और मुझे भी, मैंने बताया ज़रूर आपको, हर बार बताया कि मुझे इतना प्रॉफिट ज़रूर हुआ और खूब अच्छा माशाल्लाह ब्रीड होती है, अभी भी ठीक है। तो ब्रीड होती है और उसका फ़ायदा भी होता है और प्रॉफिट भी होता है, ये भी मैंने बताया आपको, प्रॉफिट का भी बताया कि मुझे इतना प्रॉफिट हुआ। लेकिन मैंने कभी ये नहीं कहा कि बिज़नेस है ये, इसको बिज़नेस कीजिए, साइड बिज़नेस है या मेन बिज़नेस है, ये बिज़नेस बनाइए। ये एक शौक़ है और इसको आप शौक़ के तौर पे कीजिए। ये ऐसा शौक़ है जो बिज़नेस बन सकता है आपका, ये बिज़नेस नहीं है। ये ऐसा शौक़ है जो आपको पैसा दे सकता है, लेकिन ये बिज़नेस नहीं कहेंगे इसे दोस्तों। और शुरुआत आप कैसे भी कर सकते हैं। भाई पूछते हैं दोस्त कि कैसे शुरुआत करें, कॉलोनी से करें, केज से करें, केज से भी कर सकते हैं, कॉलोनी से भी कर सकते हैं। तो केज बाई केज पालना है तो महंगे परिंदे पालें, या एग्जीबिशन बजीज वगैरह होती हैं वो पाल सकते हैं केज बाई केज में, मेरी ऐसी राय है। बाकी आप चाहें तो इसको भी पाल सकते हैं केज बाई केज। तो महंगे परिंदे, लव बर्ड्स वगैरह, अफ्रीकन लव बर्ड्स हैं, कॉकटेल वगैरह हैं, तो वो केज बाई केज आप पाल सकते हैं। और फिंच और बजीज़ का जहाँ तक सवाल है, आम नॉर्मल बजीज़ का, तो कॉलोनी में इसलिए पालते हैं दोस्तों के माना कि कम प्रॉफिट होगा, लेकिन मेहनत उससे भी कम होती है, बहुत कम होती है। तो ये कॉलोनी में मुझे तो ठीक लगते हैं, इसलिए मैं कॉलोनी में ये पालता हूँ बजरी तोते। और पालने की शुरुआत, जैसा कि आप केज बताता हूँ मैं, जो कि मैंने पहले भी कभी बताया हो आपको वीडियो में कि मैंने शुरुआत करी थी तो एक छोटे से केज में करी थी। और अब आप ये केज देख रहे होंगे दोस्तों, इस केज से मैंने शुरुआत करी थी और इस केज में अभी तो एक मटकी लगी है, और इतनी बड़ी मटकी कम से कम लगाना चाहिए जो लगी है। और लेकिन मैंने इसमें छोटी छोटी मटकियाँ लगाई थी और 4 मटकियाँ चारों कोनों पे लगाई थी, और 4 जोड़े पाले थे, जिसमें से 2 ने या 3 ने ब्रीड करना शुरू कर दिया था, और 3 जोड़ों ने ब्रीड करी थी उसमें से। और फिर मैंने एक और जो बड़ा फिशर पाले हुए हैं जिसमें उस केज में रखे थे, यानी कि ये 6, 7, 8 हो गए थे। तो फिर मैंने 8 एक और ले आया था, यानी कि 8 जोड़े बना के मैंने वो फिशर वाला जो केज है 4x3 का उसमें छोड़े थे, और फिर उससे मेरी ये बड़ी कॉलोनियाँ बनी है। तो दोस्तों ये एक शौक़ था जो कि अब देखिए ये 2 कॉलोनियाँ बन गई हैं मेरी, एक पीछे है और एक ये नई कॉलोनी है जो बाद में बनाई है, आपके सामने है जो इधर है। तो इस तरह से ये शौक़ बढ़ते बढ़ते और फिर ये जो जैसा कि होता है कि बिजनेस बन जाता है, तो इसको शौक़ के रूप में लें और अच्छे से शौक़ करें। और अब ये देखिए दोस्तों, ये मेरे तोते जो हैं आप देख रहे हैं, ये चावल खा रहे हैं, बॉयल राइस रखे हुए हैं इधर। और ये देखिए ये कैल्शियम ब्लॉक जो रखा हुआ है पीओपी का जो कैल्शियम ब्लॉक रखा हुआ है, ये वो खा रहे हैं। ये देखिए कुछ भाई कहते हैं कि पीओपी हमारे यहाँ के बर्ड्स नहीं खाते हैं, तो देखिए ये मैंने अभी रखा है क्योंकि 2-4 दिन से ये था नहीं, 8 दिन हो गए थे तकरीबन, ये ख़त्म हो गया था।
तो फिर मैंने अभी रखा है। ये देखिए, और रखते से ये देखिए कितने शौक़ से खा रहे हैं ये। हाँ दोस्तों, इसलिए मैं आपको ये थोड़ा सा बताता रहता हूँ कुछ ना कुछ, कि आपको मेरे हर वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। और ये वीडियो तो मैं बनाता ही हूँ और उसके साथ में दिखाता भी रहता हूँ कि ये बर्ड्स देखिए क्या क्या खाते हैं। तो ये बॉयल राइस इधर खा रहे हैं, और इधर आपको दिख रहा होगा ये कैल्शियम ब्लॉक जो है, कैल्शियम ब्लॉक को भी खा रहे हैं। तो दोस्तों, आप अपने परिंदों का खूब ख्याल रखें। और ये बड़े ही खूबसूरत तोते होते हैं, बजरी तोते जो होते हैं, रंग बिरंगे तोते होते हैं और बड़े ही अच्छे परिंदे होते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं और इंसानों से घुल मिल जाते हैं, डरते नहीं हैं। ये देखिए, मैं करीब से वीडियो बनाता हूँ और इससे पहले भी मैंने कई वीडियो बनाए जो कि करीब बैठ के बनाए। तो दोस्तों, इनका खूब ख्याल रखिए और इनसे खूब प्यार कीजिए, और आप जिनका जितना ख्याल रखेंगे तो फिर ये भी ख्याल रखेंगे। तो फिर इजाज़त दीजिए, मुलाकात होती है अगले वीडियो में।